अगर आप अक्सर लोगों से बातों को रिपीट करने के लिए कहते हैं या फिर आपको लोगों के कन्वर्सेशन को सुनने में काफ़ी ध्यान लगाना पड़ता है, तो हो सकता है कि आपको हियरिंग लॉस की प्रॉब्लम हो और आप इसे लेकर के अवेयर न हो। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां से आप यह आइडिया लगा सकते हैं कि आपकी सुनने की क्षमता कितने प्रतिशत कम हुई है। और इस टेस्ट का सबसे अच्छी बात यह है कि यह स्पीच बेस्ड हियरिंग टेस्ट है, ना कि फ्रीक्वेंसी बेस्ड। वैसे मैं यह बात क्लियर कर देता हूं कि यह टेस्ट सिर्फ अवेयरनेस के लिए है, और अगर आपको एक्चुअल हियरिंग टेस्ट करानी है तो आप ENT डॉक्टर से कंसल्ट करें और उन्हीं के सलाह पर ही कोई ट्रीटमेंट करें। सो हेलो एवरीवन, आई एम अनुराग एंड आई विल टेल यू हाउ टू डू ऑनलाइन हियरिंग टेस्ट टू चेक योर हियरिंग एबिलिटी। हियरिंग लॉस की कई वजह हो सकती हैं, जिनमें से लाउड साउंड एक्सपोजर, कोई एक्सीडेंटल इंजरी या डिसीज या टाइनेटस मेन रीजन है। वहीं बढ़ती हुई एज के साथ हमारे सुनने की क्षमता घटती जाती है, जो कि नॉर्मल है। वहीं अगर आपको टाइनेटस की प्रॉब्लम है, जिसमें आपके कान के अंदर लगातार रिंगिंग, बजिंग, पाउंडिंग, विस्लिंग आदि की आवाज़ सुनाई देती है, तो इसका काफ़ी चांस है कि आपको हियरिंग लॉस की भी प्रॉब्लम हो। हियरिंग लॉस की वजह से लोगों की प्रोडक्टिविटी पर भी असर पड़ता है, इसलिए आप हमेशा अवेयर रहें और सुनने में कोई प्रॉब्लम हो तो डॉक्टर से कंसल्ट करें। हमें हियरिंग टेस्ट के लिए जिस वेबसाइट पर जाना है उसका नाम है HearIt। ये एक नॉन कमर्शियल वेबसाइट है जो कि हियरिंग लॉस को लेकर के अवेयर करती है। आप इसमें ये शुरुआत में ही ट्राई हियरिंग टेस्ट पर जा कर के अपना टेस्ट दे सकते हैं। वैसे इस वेबसाइट के अनुसार ये दुनिया की नंबर 1 हियरिंग एंड हियरिंग लॉस से रिलेटेड वेबसाइट है और ये 1999 से नंबर 1 पे है। वहीं आप इस वेबसाइट में ये टाइनेटस और ये बाकी जो हियरिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, जैसे ये हियरिंग लॉस क्या होता है, उससे कॉजेज, एज रिलेटेड हियरिंग लॉस, और ये बैक्टीरिया से होने वाले कंडक्टिव मिस हियरिंग लॉस, सडन हियरिंग लॉस, मतलब जितने भी टाइप के हियरिंग लॉस हैं उनसे जुड़ी समस्याएं, और यहाँ तक कि उससे जुड़ी काउंसलिंग्स, कई ढेर सारे इसमें आर्टिकल्स आपको यहाँ पे इस तरीके से मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छी वेबसाइट है जो हमें अवेयर करती है कि हमें हियरिंग से रिलेटेड किसी तरीके की प्रॉब्लम तो नहीं है। वहीं अगर टेस्ट देना हो तो आप इसके किसी भी पेज पे हो तो यहाँ पे ऊपर की तरफ से भी ये स्टार्ट हियरिंग टेस्ट दे सकते हैं। तो इस हियरिंग टेस्ट में आपको बैकग्राउंड नॉइस के साथ आपको कुछ नंबर सुनाई देंगे, उन नंबर्स को आप इसमें डालना है। तो मैं आपको जैसे करके दिखाता हूँ। तो ये आप यहाँ पे वॉल्यूम एडजस्ट कर लिए और इसके बाद चाहे तो आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो ये बैकग्राउंड में जैसे आंधी की आवाज़ आ रही है, जैसे ये, तो इस तरीके से आप इसमें डालते जाएंगे तो आपसे लगभग 11 या 12 बार इस तरीके से आपसे ये नंबर आपको सुनाई देंगे और आपको उन्हें फीड करना है। तो इसमें बैकग्राउंड की जो आवाज़ है वो धीरे धीरे बढ़ेगी और कम होगी। तो इस हिसाब से आप अपने टेस्ट के नंबर को देख सकते हैं। वहीं आपको हियरिंग लॉस से संबंधित आपको यहाँ पे कई ढेर सारे साउंड भी मिल जाएंगे, जैसे कि ये नॉर्मल हियरिंग में किस तरीके से आपकी साउंड आपको सुनाई देगी, कंडक्टिव में, हियरिंग लॉस में, और ये अलग अलग फ्रीक्वेंसी पे 10 dB 20 dB मतलब इतने लॉस होंगे तो आपको किस तरीके की आवाज़ इसमें सुनाई देगी। वही ये टाइनेटस का इसमें एग्जाम्पल दिया गया है। जैसे मैं किसी एक एग्जाम्पल को क्लिक करके दिखाता हूँ। तो ये मैं प्लेयर हो गया। तो इस तरीके से आप इसमें ढेर सारे चीज़ों का हियरिंग लॉस का एग्जाम्पल इसमें देख सकते हैं। लेकिन ये इसमें सजेस्ट किया गया है कि आप इसमें खुद का हियरिंग लॉस का इसमें टेस्ट इन आवाज़ों की कंपैरिजन करके ना करें। वहीं आपको इसमें हियरिंग टेस्ट देने के लिए किसी भी तरीके का साइन अप करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वहीं इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करने के साथ मुझ पे अपना प्यारा सपोर्ट बनाए रखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।